जवाब प्रदर्शन के लिए वॉलंटियर बॉयज अपने अपने साइड रिटायर में सी बात होता हुआ यहाँ 40 टा कम या 50 टा चाहिए प्रोसेशन चलता हुआ यहाँ हम लोग से आप पैसे वाले बॉयज अपने अपने जगह पकड़ लेंगे एक लो लिबो लो ना प्रॉब्लम थे खिलाड़ी तो निनिंतरी कुड़ी की अले बोलो आले हो ना और जो एक मिनट आले वाले बोलो ऐसे आप ए आइसो पार्टी आले वाले बोलो रोलेक्स पर आकर खड़े हैं बोलो लो दूर में बोलो आले या तो फिर आप गले लेके बैठ जाए हटान तो जो रोलेक्स पर आकर खड़े हैं फील्ड रे दर्शक बोलो वाले बोलो दाड़े कहानी आम लिखा नहीं ड्रेस आले वाले बोलो उन्हीं मात्र आले वाले बोलो यह डिसिप्लिन है टीम पूरी विदेश यात्रा देखी है और बहुत ही मैच का दवा भी नहीं है आपको यूसुफ की सफलता रही मगर वही आमंत्रण आप बोलते हैं ये उठान लगता है इसकी विजेता यही है ले में जा हम पिए दाड़े apa itu punya sit rekas kali महान आत्मा जिन्हें हम याद करते हैं, जिन्हें हम पूजा करते हैं और जिनसे हम सीखते हैं, हम सबों के स्वर्गीय ऋषिनाथ चौधरी मेमोरियल टूर्नामेंट जिनके नाम से ये टूर्नामेंट आयोजन किया गया है कि ये तीसरा फुटबॉल से प्यार करता है, वो अपने राष्ट्र से प्यार करता है, अपने समाज से प्यार करता है। आपने बताया हमारा स्वर्गीय खेल जाने वाला खेल बहुत ही कम देश जानते हैं फुटबॉल पूरा दुनिया में सकता है जो अपने आप को पढ़ सकता है वो दुनिया में कुछ भी सीख सकता है पढ़ने की जरूरत है दोनों टीमों को हौसला की तरकस में वो तीर हौसले की तरकस में वो तीर जिंदा हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ जबरदस्त प्रदर्शन तहे दिल से शुक्रिया पिंटू भाई। और जैसा कि जानते हैं दोनों ही टीमें रांची है, हमारे श्री नरेश मातो जो रेफरी भी है रांची के और साथ ही युवा मिल रहा है। तेज रहती है हमेशा फुटबॉल में अगर दूसरे टीमों के देशों का हमारा पालन करता है जिस दिन भारत का झंडा हमारे सिर पर रहेगा धड़कने तेज होगी। ये आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूँ और दर्शक भी जानते हैं भारत का तिरंगा अगर आपके सीने में लग जाता है तो खेलने की एबिलिटी वो ज्यादा है। इसी बीच एक बार मौका बिल्कुल तैयार होते हुए श्री रांची का जबरदस्त तैयार है यहाँ पे युवा बहुत
फिर भी युवा और मांझी हमेशा लगातार दबाव बना रही है, और ऐसा होता है पिंटू। आप अगर आक्रमण की तैयारी हमेशा कर रहे हैं तो विपक्ष को खतरे का डर रहा है।